चलो बच्चों, अभी यही गाड़ी बनाने वाले हैं। बहुत मज़ा आने वाला है। सबसे पहले लगाएंगे डाला, फिर लगाएंगे इंजन, अब लगाएंगे सीट, अब लगाएंगे हैंडल, फिर लगाएंगे टायर, अब लगाएंगे दूसरे साइड का टायर। बच्चों, मज़ा आ रहा है लगाने में। अब लगाएंगे छतरी। बच्चों, अब क्या लगेगा? अब लगेगा आगे वाला पार्ट, अब लगेगा क्रेन वाला पार्ट, अब लगेगा गाड़ी को खींचने वाला। हमारा गाड़ी बन के तैयार हो गया। बहुत अच्छा लग रहा है। अब चलेंगे रास्ते पर से खराब गाड़ी को हटाने। चलो चलते हैं। टम टम टम। बहुत मज़ा आ रहा है। बच्चों, मज़ा आ रहा है ना? ओ, गाड़ी खराब है। चलो इसे साइड करते हैं। चलो हटा कर आ गए, फिर से चलते हैं। बहुत मज़ा आ रहा है चलने में। वाह, कॉफी। फिर से गाड़ी। चलो इसे भी हटाते हैं। इसे भी हटा दिए, फिर से चलते हैं। चलो बच्चों, मज़ा आ रहा है ना बच्चों? फिर से खराब गाड़ी, इसे भी हटाते हैं। चलो बच्चों, इसे हटाते हैं। इसे भी हटा दिए। अपना गेम ओवर हो गया।